क्या होगा अगर किसी हवाई जहाज की खिड़की उड़ान के दौरान ही टूट जाए? और क्या आपने कभी सोचा है कि एक विमान क्या क्या झेल सकता है? सबसे पहले तो आपको बता दें कि जब एक प्लेन को बनाया जाता है तो इस पर एल्यूमिनियम की परत चढ़ाई जाती है जो कि बिजली का अच्छा संवाहक होता है। तो जैसे ही प्लेन पर बिजली गिरती है, बाहर से ही बिजली को आर पार कर देती है और अंदर बैठे यात्रियों को इसका पता भी नहीं चलता। दोस्तों, एक एरोप्लेन के पंख ऊपर की तरफ 5.2 मीटर की ऊंचाई तक मुड़ सकते हैं, यानी कि यह बहुत तेज हवाओं में भी टिके रहने की ताकत रखता है। और हवाई जहाज केवल एक इंजन के सहारे भी उड़ सकता है, लेकिन शर्त यह है कि उसे 250 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पर रखा जाए। क्या आप कभी प्लेन में बैठे हैं? कमेंट्स में जरूर बताना।